क्या आप भी फ्रिज में कुछ भी रख देते हैं? रुकिए, अंडे और केले जैसी कुछ चीजें फ्रिज में रखने से जहर बन सकती हैं। पहला, टमाटर। फ्रिज में रखने से इनका स्वाद और टेक्सचर खराब हो जाता है। दूसरा, आलू। ये फ्रिज में मीठे हो जाते हैं और सेहत के लिए हानिकारक हो सकते हैं। तीसरा, शहद। ठंडा होने पर क्रिस्टलाइज हो जाता है और इसे निकालना मुश्किल हो जाता है। चौथा, ब्रेड। फ्रिज में रखने से ये सूख जाती है। कमेंट में बताएं, आप इनमें से कौन सी गलती कर रहे थे? और ऐसी ही जानकारी के लिए हमें फॉलो करें।